ये चेक करें भांडे साल लेके जाने हैं भाई। भाई भांडे लाके जाए, कढ़ाई चाहो तो बिरयानी नहीं बनानी। काट रहे थे ही लेट हो गए। बस यहाँ पे हमारी अभी BMW जो है इंसान वो शावर हो रही है, उसके बाद हम निकलते हैं यहाँ से। ये खालिद भाई है यहाँ पे, इधर वे है, ये यहाँ पे हम आए हुए हैं। ये चेक करें अस्सलाम वालेकुम गाइस, तो कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। जैसा कि आपको पता है कि हम हर संडे या सैटरडे को हम जाते होते हैं घूमने फिरने के लिए। आज भी हमारा कहीं एक नई आबशार पे दिल किया है कि हम वहाँ पे जाएं। तो इंशाल्लाह आपको ऐसे हम थोड़ी थोड़ी करके हम कुछ सारी आबशारें इंशाल्लाह एक्सप्लोर करवाएंगे। तो आज हम निकलने लगे थे, तो आज मौसम ज़रा थोड़ी सी धूप है, वैसे काफ़ी दूर से बारिश हो रही थी। तो ये चेक करें, ये देखें आज मौसम ज़रा साफ़ है बिल्कुल, आसमान। चेक करें, हमने अखरोट वगैरह डाले हुए हैं परिंदों के लिए, साथ में काजू बादाम किशमिश, इतनी चीज़ें हमने डाली है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ जिस बंदे ने ये डाला है, जो सखी बंदा है, दिल का सखी, वो अब यहाँ पे ना बर्तन धो रहा है। ये चेक करें भांडे साल लेके जाने हैं भाई। भाई भांडे लाके जाए, कढ़ाई चाहो तो बिरयानी नहीं बनानी। नहीं गाइस, हमारी तैयारी शारी हो गई है। ये देखें, हमने सिलेंडर वगैरह बांध लिया और अब हम नीचे नाश्ता करने जा रहे हैं। गाइस, हम अपने बटियों के पास पहुंच गए जो सानू गाना काट रहे थे ही लेट हो गए। बस यहाँ पे हमारी अभी BMW जो है इंसान वो शावर हो रही है, उसके बाद हम निकलते हैं यहाँ से। ये जी गाइस, तकरीबन यहाँ से 2 किलोमीटर सिर्फ आबशार रह गई है। और यहाँ पे माशाल्लाह बड़ा ही प्यारा और कुदरती चश्मा है, और यहाँ पे गिलास भी रखे हुए हैं अगर किसी ने पानी पीना हो, साफ़ पानी। और ये चेक करें, पूरा जंगल है। अगर किसी ने आउटिंग करनी है, कैंपिंग करनी है, कैंपिंग अगर करनी है, और कैंपिंग के लिए ना ये इस साइड पे अगर आते हैं ना आप, तो रास्तों में बहुत सारी जगह हैं, जंगल है, यानी कि आप यहाँ पे कैंपिंग कर सकते हैं। आपको स्वाद ही वखरा आएगा। ये देखें यहाँ ये दरख्त है, कुमले लगे हुए हैं, और इधर ये जा कर ये छाँव है, ये ऊपर बड़ा सारा पत्थर है, ये बड़ा जंगल है, बड़ा ही VIP माहौल है। सही बात है, मैं तो इस जगह का फ़ैन हो गया हूँ, क्योंकि मुझे ऐसी जगह बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं। ले जी गाइस, अल्हम्दुलिल्लाह हम तकरीबन पहुँच गए हैं। ये छोटा सा ट्रैक है, बस ट्रैक भी इन्होंने बड़ा VIP बनाया हुआ है, अम्ब्रेला वाटरफॉल की तरह नहीं है फिसलन और गंदा सा ट्रैक हो। बड़ा प्यारा यहाँ का माहौल है, बड़ा प्यारा ट्रैक है। हमारे बंदे यहाँ इंजॉय कर रहे हैं। ये चेक करें, यहाँ से वो नज़र आ रही है आबशार, बड़ी VIP, बड़ा VIP से ट्रैक है। ये देखो इतना बड़ा, यहाँ पे पत्थर भी पड़ा हुआ है, लेकिन हम यहाँ से शॉर्टकट जाएंगे। आपको तो फिर मेरा पता है कि शॉर्टकट मारने का मुझे बड़ा शौक है, दिखते फिरते मैं नीचे पहुँच ही जाता हूँ। ये 2 बकरियाँ बैठी हुई हैं, रास्तों में भी आपने देखी होंगी काफ़ी बकरियाँ शकरियाँ। और यहाँ पे ये चेक करने आए हैं, बड़ा VIP माहौल बना हुआ है यहाँ का। ये चेक करने आए हैं, तो आबशार गिरी आए है, क्या सीन है। سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي. खालिद भाई है यहाँ पे, इधर वे है, ये यहाँ पे हम आए हुए हैं। ये चेक करें कितनी VIP आबशार है, नूराबाद आबशार, और बड़ा ही प्यारा माहौल है यहाँ पे। ये चेक करें, रेम्बो भी बना हुआ है यहाँ पे, हाय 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 हाय, बड़ी VIP। नहीं मैं कहीं साडा जवान छाल मारन लगा है, चल भाई, अल्लाहु अकबर, हाय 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 हाय, बड़ी प्यारी है। गाइस आपका भाई कल्ला नहा रहा है, सारे भाई खड़े हैं, क्या करें। यहाँ पे ये आबशार आया है।
और डूब गया जी, और डूब गया जी, अच्छे की तरफ गाड़ी, मर गए। سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح فبالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير الجريح وينشأ। तो गाइस अल्हम्दुलिल्लाह मैंने यहाँ से छलांग मारी है। ये ऊपर से देखा कितनी ऊपर से आप तक 50 फीट की बुलंदी है। 50 नहीं, ज़्यादा बनती है यार, ज़्यादा बनती है। बहरहाल मैंने यहाँ से छलांग मारी है। पूरा आधा घंटा बंदों को इंतज़ार कराने के बाद मैंने यहाँ से छलांग मारी है। बड़ा ही मज़ा आया यहाँ से छलांग मारने का। पहली दफ़ा खौफ आता है, लेकिन यार मज़ा आ गया। लेडीज एंड जेंटलमैन, ये देखें भी हम रामजदगियाँ सारी की सारी लगा के उसके बाद आ गए हैं खाना बनाने और हमने अपने मुर्शद पाक को लम्हे पा लिया, वो सुकून कर रहे हैं जबकि इनको सुकून आ नहीं रहा है, ये कोट के बैठे हुए हैं। ये अच्छी तरह प्याज काटे मास भाई ये गाइस आपको व्यूज भी दिखा देते हैं, हम साथ के साथ ही लगे तो गाइस अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपना खाना शाना बनाना शुरू कर दिया। माहौल बनने लग गया यहाँ पे। और ये चेक करें, हमने प्याज डाल दिए हैं, बस बिरयानी बनना स्टार्ट हो गई है। दो जो चवल इंसान है ना वो गायब हो गए हैं, पता नहीं कहाँ दफ़ा हो गए हैं। ओ आ रहे हैं टिड्डल, ये उनको हमने चावल दिए थे धोने के लिए और वो उसका क्या कहते हैं चिकन दिया था, तो वो कर रहे हैं। तो फिर उतनी देर तक हम अपना काम तैयार कर रहे हैं। और वो आ गए तो बनाते हैं, फिर साथ साथ आम भी चूकते हैं। गाइस हमारा तकरीबन सालन तैयार हो गया भाई। इसके बाद ज़रा हम चावल डालेंगे। ये चेक करें, आए ज़रूर आपके मुंह में पानी आ रहा होगा यार। इधर आके ना हमें ऐसी जगह नहीं हमें मिली थी। अब इंशाल्लाह हम नेक्स्ट टाइम ना इग्लू शिग्लू लेके आएंगे, खैमा शैमा सफरियाँ वगैरह, कोई नाइट स्टे करेंगे, फिर मज़ा आएगा हमें। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी जगह, बड़ी मज़ेदार जगह, अखीर जगह। और जो मसला आपको बनता है ना कि इतनी नीचे जाना फिर ऊपर आना, इधर सीढ़ियाँ बनी हुई हैं। जी गाइस हमारा तकरीबन बिरयानी तैयार हो गया। अब हम इसकी दम उतारने लगे हैं। चेक करें, आए हाय हाय, तो बैठे रहो। वो चक्की हुए गाइस इसका हाथ बल गया है। अल्लाह नींबू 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 नींबू। तो गाइस अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बिरयानी हो गई तैयार। और पूछते हैं जैद भाई से और सबसे कि कैसी बनी है बिरयानी। हाँ भाई बनाए, कैसी बनी है? चस आ रही है फिर। हाँ भाई खालिद। हाँ भाई जेदी बिल्लो बगे बिल्ले ना की करेंगे और नसीबी चेक करके दस दिए ना। मेरे सब्सक्राइबर बड़े खास ने मेरे वास्ते। سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي